इन पक्षियों की आवाज सुनकर आपको लगेगा ही नहीं कि ये पक्षियों की आवाज है, लेकिन है। और लास्ट वाले की आवाज सुनकर तो आप बौखला जाओगे। पार्ट 2। तो सबसे पहले क्रिटेस ओरोपेंडोल, जिसकी आवाज सुनकर आपको लगेगा कि जैसे आप सर्वे सर्फस गेम खेलते वक्त कॉइन्स को कलेक्ट कर रहे हो। हाँ मुझे मालूम है ये थोड़ी अजीब सी बात है, लेकिन आप खुद सुन लो यार। इसके बाद अब आता है कोरी बर्ड, जिसकी आवाज आपको पक्का किसी मेले की याद दिला देगी, पर वो कैसे तो आप खुद सुन लो। सच बताना ऐसा ही लगा ना जैसे आप मेले में घूम रहे हो। इसके बाद अब आता है कसोवोरियस, जिसकी आवाज सुनकर आप खुद भी हैरान हो जाओगे कि आखिर पक्षी ऐसी आवाज कैसे निकाल सकता है। तो लो भाई सुनो। वैसे कमेंट करके बताना किस पक्षी की आवाज सबसे अजीब लगी।